तो हेलो गेमर्स, क्या हालचाल। आई होप कि आप लोगों की होली काफ़ी अच्छी बीती होगी। और गाइज आज का जो वीडियो होने वाला है ये 40,000 का PC/एडिटिंग बिल्ड होने वाला है। अब ये एक सब्सक्राइबर रिलेटेड बिल्ड है, तो ये हम एक अपने सब्सक्राइबर के PC बना रहे हैं। और ये रघुवीर सिंह जी है राजस्थान से। इन्होंने मेरे मेल के थ्रू मुझसे कांटेक्ट किया था कुछ दिन पहले और इनका बजट था 40,000 रुपये। अब इनको एक PC बिल्ड चाहिए था, तो यार उन्हीं के लिए हम ये बिल्ड कर रहे हैं। और आप लोग भी काफ़ी डिमांड कर रहे थे कि भाई 40,000 में एक बढ़िया PC बनाओ जिसमें हम एडिटिंग भी कर सके और साथ में गेमिंग भी कर सके। अब ये स्ट्रीमिंग बिल्ड नहीं है, तो अगर आपको खाली एडिटिंग और गेमिंग करनी है तो ये बिल्ड आपके लिए स्पेसिफिक होने वाला है। और अगर आपको स्ट्रीमिंग भी करनी है तो यार ये PC बिल्ड देख लो, क्या पता आपको और अच्छा आइडिया मिल जाए आपके PC के लिए, नेक्स्ट PC के लिए। तो गाइस वीडियो बने रहना। और अगर आपको भी ऐसा कुछ PC बिल्ड करवाना है तो आप हमारे मेल पे हमसे संपर्क कर सकते हैं और अपने PC में कुछ चेंजेस भी करवा सकते हैं आप डायरेक्ट हमसे फ़ोन पे बात करके। तो यार जो ये PC बिल्ड है इसको, ये वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा क्योंकि इस वीडियो में आप लोगों को आगे बेंचमार्क दिखाऊंगा, गेमिंग बेंचमार्क, और एडिटिंग भी दिखाने वाला हूँ, एडिटिंग करके कि ये PC बिल्ड एडिटिंग में कैसा परफॉर्म करता है और आपको 5-1 मिनट का वीडियो कितने देर में रेंडर करके दे सकता है प्रीमियर प्रो पे और सोनी वेगास प्रो पे। और साथ में कुछ हैवी AAA टाइटल्स वाले गेम्स भी हम आगे खेल के प्लेबैक उनके दिखाने वाले हैं, आपको बेंचमार्क करके दिखाएंगे कि ये PC बिल्ड कैसा परफॉर्म करता है। और साथ में आपको यहाँ पे मैं R15 का सिनेबेंच R15 का स्कोर भी दिखाऊंगा, स्टॉक पे ये कैसा परफॉर्म करता है, ओवरक्लॉक करने के बाद कैसा परफॉर्म करता है। तो वीडियो में आगे बने रहना, एंड तक वीडियो देखना, तभी आपको आइडिया पाएगा कि 40,000 का PC बिल्ड कैसा परफॉर्म करेगा रियल सिनारियोस में। तो इस बिल्ड में मैं कौन से कंपोनेंट्स यूज़ किया हूँ उसके बारे में मैं आपको थोड़ा बहुत बता देता हूँ और थोड़ा सा वीडियो फास्ट फॉरवर्ड करने वाला हूँ, थोड़ा सा जल्दी ताकि वीडियो में आप बोर ना हो और एंड तक आप वीडियो देख सको। तो इस वीडियो में जो हम लोगों ने कंपोनेंट्स यूज़ किए हैं, CPU जो हमने यूज़ किया है वो R5 1600 यूज़ किया है। राइजन का फर्स्ट जनरेशन का बेस ये CPU यहाँ पे 3.2 GHz की बेस फ्रीक्वेंसी के साथ आता है और 3.6 की यहाँ पे आपको मैक्स टर्बो मिल जाती है। 65 वोट की TDP पे आता है ये। तो अगर आप 450 वोट का भी SMPS यूज़ करोगे तो आराम से आप इसको चला पाओगे। अब यार काफ़ी बढ़िया CPU है, 3.2 बेस और 3.6 मैक्स बूस्ट के साथ आता है। और हम इसको फर्दर 3.8 तक ओवरक्लॉक करने वाले स्टॉक कूलर पे, तो वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। अब नेक्स्ट चीज़ जो हमने लिया है ग्राफिक कार्ड, वो गीगाबाइट की तरफ से आने वाला 8GB GDDR5 एडिशन 570 ग्राफिक कार्ड है, RX 570। काफ़ी बढ़िया ग्राफिक कार्ड है। 2018 में ये एकदम लेजेंडरी ग्राफिक कार्ड कहलाता था और अभी काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है। आपको AAA टाइटल्स में काफ़ी 60+ FPS निकाल के देता है, किसी गेम्स में तो आपको 100+ भी ये FPS निकाल के दे देता है। काफ़ी अच्छा ग्राफिक कार्ड है, GDDR5 एडिशन है और आप इसको सिंगल क्लिक से ओवरक्लॉक भी कर सकते हो। ट्विन फैन वाला एडिशन है, काफ़ी बढ़िया ग्राफिक कार्ड है। अगर आपको परचेस करना है तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप जाके खरीद सकते हो। नाउ नेक्स्ट चीज़ यार, एडिटिंग के लिए एटलीस्ट आपको 16GB तो रैम चाहिए ही। तो हमने जो रैम चूज़ किया है वो है कॉर्सैर की तरफ से आने वाला 3000 मेगाहर्ट्ज़ का सिंगल स्टिक। अब ये काफ़ी अच्छा रैम है, 3000 मेगाहर्ट्ज़ पे ये बेस्ड है, इसकी जो फ्रीक्वेंसी है 3000 मेगाहर्ट्ज़ पे। अब ये स्टॉक पे 3000 मेगाहर्ट्ज़ आता है, हम इसको 3400 तक ओवरक्लॉक करके ये भाई को देंगे ताकि एकदम बढ़िया वैल्यू फॉर मनी परफॉर्मेंस मिले इनको और फर्दर इनको कुछ करना ना पड़े। नाउ मैं आप लोगों को बता दूं, जो भी हम ओवरक्लॉक करने वाले सभी स्टॉक कूलर पे करने वाले हैं। और अगर आपको ज़्यादा 3.8 से ज़्यादा जाना है तो आपको मैं सजेस्ट करूँगा कि आप एक अलग से AIO लो। तो ये भाई AIO नहीं लगा रहे थे, तो इसके लिए हमने यार ये स्टॉक कूलर पे इनको 3.8 GHz पे ओवरक्लॉक करके दिया और काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है ओवरक्लॉक करने के बाद। नाउ जो रैम को भी हमने ओवरक्लॉक कर दिया है 3400 मेगाहर्ट्ज़ तक, तो 400 मेगाहर्ट्ज़ आपको ज़्यादा मिलने वाला है और काफ़ी अच्छा परफॉर्म करेगा, आपको एडिटिंग में भी आगे पता चलेगा। नेक्स्ट चीज़, हमने इनको 550 वोट का एक SMPS लगा के दिया है। कूलर मास्टर की तरफ से आने वाला 550 वोट का SMPS है। नाउ ये 80+ रेटिंग के साथ आता है, फुल्ली मॉड्यूलर तो नहीं है बट यार काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे आप केबल मैनेजमेंट कर सकते हो और काफ़ी अच्छा परफॉर्म करेगा। ये फ्यूचर प्रूफ है, अगर आप फ्यूचर में अगर आप अलग प्रोसेसर कोई लगाते हो Ryzen 7, कोई अलग से SMPS खरीदना नहीं पड़ेगा। और हमने ये जो हमारा 30,000 का बिल्ड आता है 40,000 का, उस बिल्ड में हम ये वाला SMPS लगाते हैं कॉर्सैर का 450 वोट। तो इन्होंने फ़ोन करके हमसे बात की, इन्होंने कहा कि भाई हमको थोड़ा फ्यूचर प्रूफ चाहिए, तो उसके लिए हमने 550 वोट का कूलर मास्टर का SMPS लगाया। यहाँ पे पीछे रखा हुआ आप देख सकते हो। अब यार SSD की बात करें तो हमने 120GB का इनको SSD डाल के दिया है ताकि इनके जो एप्लीकेशन है वो काफ़ी क्विक रिस्पॉन्स करे। किंगस्टन का SSD है। अब ये इसकी प्राइस ज़्यादा नहीं है बट ये लगाने से आपके जो एप्लीकेशन है वो काफ़ी अच्छे चलेंगे, काफ़ी फास्ट रिस्पॉन्स करेंगे और आपका विंडोज़ भी काफ़ी फास्ट ओपन हो जाएगा।
नॉर्मली SSD के लिए हमने किंगस्टन का 120 GB का SSD चूज़ किया। अब लास्टली यार इनको स्टोरेज ज़्यादा चाहिए था तो हमने 2 TB का हार्ड डिस्क डाल दिया यहाँ पे। अब 2 TB की हार्ड डिस्क यार थोड़ा सा ज़्यादा कॉस्ट करेगी, बट अगर आप चाहो तो आप 1 TB का भी डाल सकते हो, 500 GB का भी डाल सकते हो, ये डिपेंड करता है। अब ये 5400 RPM वाला हार्ड डिस्क है, ठीक ठाक सा परफॉर्म करता है। जो आपके बड़े बड़े गेम्स है 60-70 GB वाले आप गेम्स आराम से स्टोर कर सकते हो। काफ़ी गेम्स मूवीज़ आप इसमें आराम से स्टोर करके रख सकते हो ताकि फ्यूचर में आपको अलग से स्टोरेज के लिए चिंता ना करनी पड़े। तो इन्होंने हमसे डिमांड किया था 2 TB का, तो हमने 2 TB का यहाँ पे हार्ड डिस्क इनको डाल के दे दिया। और काफ़ी अच्छा हार्ड डिस्क है, मतलब ठीक ठाक सा आपका काम चला देगा। आपको फ्यूचर प्रूफ है ये, आपको अलग से हार्ड डिस्क लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ओवरऑल जो हमारा बिल्ड है वो कंप्लीट हो चुका था। नॉर्मली अब हमको चाहिए था एक कैबिनेट। ना कैबिनेट के लिए यार हम अपने इस बिल्ड में चिप्ट्रॉनिक्स का MX1 यूज़ करते हैं, बट इन्होंने कहा कि भाई हमको एक परफॉर्मेंस पीसी चाहिए, तो हमको ज़्यादा पैसे कैबिनेट एस्थेटिक के ऊपर खर्चा नहीं करना था। तो इन्होंने 1000 रुपये का एक कैबिनेट हमको बोला था। 1000 रुपये में हमने आर्टिस्ट का कैबिनेट डाला है, जैसा कि आप देख सकते हो। थंबनेल में भी आपको दिख जाएगा और पीसी बिल्ड में भी आपको आगे दिख जाएगा। ये आर्टिस्ट का कैबिनेट आता है, 1000 रुपये का कैबिनेट है खाली। ओवरऑल आपके जो बिल्ड को है ये कंप्लीट करा देता है, और उतना अच्छा ओवरफ्लो आपको इसमें मिलने वाला नहीं है। तो अगर आपको ज़्यादा अच्छा ओवरफ्लो चाहिए तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप दूसरे कैबिनेट के ले सकते हो। ICE 511 MT ले लो, एंड स्पोर्ट्स की तरफ से आने वाला, या फिर चिप्ट्रॉनिक्स की तरफ से MX1 भी आप ले सकते हो, और काफ़ी अच्छा कैबिनेट है। ओवरऑल मैं आपको आगे वीडियो में बता देता हूँ। आप जैसे कि यहाँ पे देख ही पा रहे हो कि ये जो एडिटिंग पीसी है ये काफ़ी अच्छा रेंडरिंग स्पीड्स प्रोवाइड करा रहा है हमको प्रीमियर प्रो में। आराम से हमारा जो वीडियो है वो अच्छे स्पीड पे हमको रेंडर करके दे रहा है। और साथ में अगर आप रेंडरिंग के साथ साथ एडिटिंग भी, आपके जो थंबनेल वंबनेल है वो भी बनाना चाहते हो फोटोशॉप में, तो आप आराम से बना सकते हो। तो काफ़ी अच्छा यार ओवरऑल काफ़ी अच्छा पीसी निकल के आता है ये। और 40,000 में आई थिंक वन ऑफ द बेस्ट पीसी है। अगर आपको एडिटिंग के लिए और गेमिंग के लिए पीसी चाहिए था, 60+ FPS निकाल के देता है। गेम्स में भी आप जैसा बेंचमार्क देख लेना आगे। तो हमने स्ट्रेस टेस्ट के लिए आइडा 64 को टेस्ट किया है, 1 घंटे तक कंटिन्यू हमने इसके ऊपर स्ट्रेस टेस्ट रन किया है। उसके बाद भी ये जो पीसी है काफ़ी स्टेबल है। इसका जो टेम्परेचर है वो आप देख सकते हो 72 तक मैक्स गया है 3.8 पे। तो यार स्टॉक कूलर पे काफ़ी अच्छा टेम्परेचर मेंटेन कर रहा है, हालांकि जबकि इसका कैबिनेट भी उतना अच्छा एयर फ्लो वाला कैबिनेट है फिर भी। तो हमने इसको 3.8 गीगाहर्ट्ज़ पे ओवरक्लॉक किया, और उसके बाद जो हमको बेंचमार्क निकल के आया है वो 2319 का बेंचमार्क निकल के आता है स्टॉक करने के ओवरक्लॉक करने के बाद। और उसके पहले जो हमने किया था तो 2100 के आसपास कुछ बेंचमार्क इसका आ रहा था स्टॉक पे। और हमने जो रैम को भी थोड़ा सा ओवरक्लॉक कर दिया है। और आपको गेम्स में आप देख ही सकते हो काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। गेम्स में आपको यहाँ पे 60+ FPS निकाल के देता है। पबजी जैसे गेम्स में, पबजी एमुलेटर पे मैं खेल रहा हूँ, हालांकि मेरे पास पबजी पीसी नहीं था तो मैं उसको टेस्ट तो नहीं कर पाया, बट GTA पबजी जैसे गेम्स में आपको अच्छा खासा FPS निकाल के देता है। GTA में तो आपको 80+ निकाल के देता है कभी कभी। और यहाँ पे आप देख सकते हो। और मैं यहाँ पे एक दो गेम्स और टेस्ट करके आप लोगों को बता देता हूँ। ओवरऑल आप लोग बताना है कि आप लोगों को कैसा लगा ये पीसी बिल्ड। हालांकि मुझे तो काफ़ी बढ़िया लगा। जो प्राइस पे आता है ओवरक्लॉक करने के बाद आपको काफ़ी अच्छा परफॉर्म करके देता है। तो रियल सिनारियोज में अगर आप एडिटिंग करना चाहते हो, अगर आप गेमिंग करना चाहते हो, तो भाई ये पीसी आप आराम से एक बार कंसीडर करना। डेफिनेटली काफ़ी बढ़िया पीसी है। स्टॉक कूलर पे भी आप इसको ओवरक्लॉक कर सकते हो, और अगर आपको फ्यूचर में AIO लगा के ओवरक्लॉक करते हो तो भाई 3.9 तक भी जा सकता है ये। तो 3.9 तक टच करता है तो मतलब काफ़ी बढ़िया बात है AIO को बाद। और टेम्परेचर एक बार जरूर देख लेना, अगर टेम्परेचर ज़्यादा जाता है तो आप इसको 3.7 तक ही करना, 3.8 पे मत जाना। बट किसी जो कोई CPU है उसमें आपको काफ़ी अच्छी फ्रीक्वेंसी मिल जाती है और काफ़ी अच्छी ओवरक्लॉक कर सकते हो। तो भाई रघुवीर जी यार धन्यवाद, आप लोगों ने हम पे ट्रस्ट करके हमारे यहाँ पीसी बिल्ड करवाया, और ऐसे ही फ्यूचर में हम शायद आगे काम कर सके आपके साथ। और बताना जरूर आपको वीडियो कैसा लगा। तो आज के वीडियो में इतना ही गाइस, मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू।